सर्दी एवं खांसी के घरेलू नुस्खे। नियमित रूप से गुनगुने पानी का सेवन करें क्योंकि यह सामान्य सर्दी खांसी एवं गले की खराश से लड़ने में आपकी सहायता करता है। गर्म पानी गले में सूजन को कम करता है एवं शरीर में खोए हुए द्रव्यों की मात्रा की पूर्ति करने में एवं शरीर से संक्रमण बाहर निकालने में मदद करता है। थोड़ी सी मात्रा में अदरक को काट कर एवं इसका रस निकालें। इसके अलावा काली मिर्च के टुकड़े को भूनकर इसे पाउडर का रूप दे दें। अदरक के रस में काली मिर्च का पाउडर, थोड़ी सी हल्दी एवं थोड़े से शहद को मिश्रित करें एवं इससे एक गाढ़ा पेस्ट बनाएं। अब इससे छोटे-छोटे गोलाकार जिससे ट्रॉफी का आकार धारण कर सके, इससे अपने मुंह में डालें एवं करीब 10 से 15 मिनट तक इसे चूसते रहिए। राहत प्राप्त करने के लिए इस प्रक्रिया को दिन में 2 से 3 बार दोहराएं। दूध और हल्दी सर्दी और खांसी के सबसे असरदार इलाज में से एक है। इसके अलावा दूध को गर्म करें और इसमें हल्दी का पाउडर मिश्रित करें। यह खांसी का भी रामबाण इलाज साबित होता है।